आप सब मज़े में होंगे, कुशल मंगल होगा। ये मैंने 12 इंची सब ऊपर के लिए जो कोमा का मैंने अभी रिप्लेसमेंट आ गया है, तो उसके लिए मैंने ये इंक्लोज़र बनाया है जो ऐसा है। बहुत बड़ा इंक्लोज़र, बहुत बड़ा हैवी है। ये 19 mm के प्लाईवुड से मैंने बनाया है। टिक प्लाईवुड है जो ये उसका दोनों तरफ का लुक है, एक आगे का एक पीछे का। अंदर से भी फेविकोल लगा के बहुत स्ट्रॉन्ग कर दिया है। यहाँ भी बहुत मजबूत बन गया है। ये उसका इंक्लोज़र है जिसकी यहाँ से इसकी डीप 22 इंच है और उसके वाइड और लेंथ 16.5 इंच है। तो ये उसका ये पीछे का भाग है, आगे वो आगे का उसका भाग है। तो बहुत बड़ा इंक्लोज़र उसका बन जाएगा। ये इसका पीछे का भाग है, ये आप देख रहे हैं वो। इसमें 2 वेंट के लिए पाइप मैंने लगाए हैं। अभी ये रिड्यूसर में लगा दिए हैं। उसके अंदर मैं करीबन 16-17 इंच का पाइप का टुकड़ा अंदर लगा दूंगा। 2 पाइप अंदर फिट हो जाएंगे। ये मैंने स्पीकर के लिए कनेक्टर लगा दिया है और ये उसके पीछे के साइड में फिट हो जाएगा। और ये स्पीकर के लिए है, तो इसके अंदर स्पीकर 12 इंच के स्पीकर का होल काटने का है। और उसके लिए मैंने बहुत थिक प्लाईवुड लिया है। ये करीबन 22 mm होगा। एक प्लाईवुड के ऊपर दूसरा प्लाईवुड स्टिक कर दिया है, ऐसा कर दिया है जिससे कोई एयर लीकेज नहीं रहे। और उसके अंदर भी मुझे एक होल काटना है, तो मैं उसका होल काट के वो योकोमा कंपनी का जो सब ऊपर आया है वो उसमें मैं फिट कर दूंगा। और ये सारे स्क्रू उसमें लगाने पड़ेंगे, तो ये भी मैं कर दूंगा। तो अभी मैं उसका होल काटने के लिए सब प्रोसीजर कर रहा हूँ, तो उसका होल हो जाएगा। उसके बाद में कैसा दिखता है मैं आपको आगे का वीडियो बना के मैं आपको दिखाऊंगा। सब ऊपर का जो साइड आता है बाहर का, उसके लिए कट कर दिया है राउटर से। ये राउटर से उसके लिए कट कर दिया है। अभी उसका जो बीच का भाग है, ये भाग उसको निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए अभी दूसरा कट करना पड़ेगा। तो इसके इतना स्पीकर अंदर, सब ऊपर अंदर उसका किनारा इसके अंदर डूब जाएगा, तो बाहर कम दिखेगा, सिर्फ उस पर लगाया हुआ गैसकेट दिखेगा, स्पीकर यहाँ फिट हो जाएगा। तो ये अभी दूसरा काम चालू करें। देखो कितना बड़ा सब वूफर है, ये आप देख सकते हैं। बहुत बड़ा सब वूफर बनेगा, सब वूफर का बॉक्स बनेगा। तो अभी दूसरा प्रोसेस चालू करते हैं, इसके बाद हॉल बनाने का चालू करेंगे। इसके लिए यहाँ छोटे हॉल काटने पड़ेंगे। लोग जिक्सो से कर देते हैं, लेकिन मैं राउटर से करूँगा। तो अभी ये चालू करते हैं, उसके बाद दूसरा वीडियो प्रोसेस करेंगे। अभी काट दिए यहाँ से, अभी उसके ऊपर राउटर चलाएंगे। तो राउटर को इतना कम काटना पड़ेगा और इजी चलेगा, क्योंकि इसका थिकनेस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा उसकी थिकनेस है, इसलिए राउटर चलेगा नहीं। अभी ये हॉल हो गए, राइटर को चलना इजी हो जाएगा, इसलिए ये हॉल किए हैं। तो अभी उसको राउटर से उसका बीच का भाग पूरा काट देते हैं। काट दिया है 12 इंच का। अभी उसमें स्पीकर फिट करके देखेंगे, आ जाए तो अच्छी बात है, वरना उसको फाइलिंग करके हॉल थोड़ा मोटा करना पड़ेगा। अभी स्पीकर लगा के देखते हैं क्या होता है। स्पीकर तो बहुत बढ़िया तरीक़ा से अंदर फिट हो गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं आया।
एग्जैक्टली फिट हो गया है। और ये सामने जो ये देख रही थी ये पूरी अंदर आ गई है, देख लो। सिर्फ गैस्केट बार है। तो अभी ये हॉल का काम ख़त्म हो गया। अभी शाम हो गई है, बाकी का काम कल करेंगे। लेकिन बहुत अच्छी तरह से हॉल अंदर फिट हो गया, ये बहुत अच्छी बात है। चलो ये पीछे से भी देख लो, बहुत अच्छी तरह से राउटर से काम करते हैं तो बहुत अच्छा होता है। जिक्सो से भी काट सकते हैं, लेकिन जिक्सो से इतना अच्छा नहीं होता जितना राउटर से होता है। राउटर का धुआं निकल गया अंदर से, काटने में इतना धुआं निकालता था, क्योंकि ये प्लाईवुड है, बहुत हार्ड है। एमडीएफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एमडीएफ अभी लेने कौन जाए, इसलिए प्लाईवुड से काम। प्लाईवुड मेरे पास था, पड़ा पड़ा बिगड़ गया था, बिगड़ने वाला ही था, 1 साल से पड़ा था। तो मैंने सोचा चलो प्लाईवुड से काम चला लेते हैं, अंदर कोई रुई के ऐसा लगा के कर देंगे। तो ये अभी अच्छी तरह से हो गया है, आप देख लो। अभी कल उसमें स्क्रू लगाएंगे, ये सब करके उसका काम ख़त्म करेंगे। लेकिन ये बहुत अच्छी तरह से आ गया, ये अच्छी बात है। तो चलो यहाँ ये काम ख़त्म हुआ। इतना बड़ा, ये देखो इतना बड़ा थिकनेस वाला काट दिया राउटर से। राउटर से काटना बहुत मेहनत का काम, बहुत मेहनत का काम है, क्योंकि बहुत थिकनेस काटनी पड़ती है। इसलिए तो मैंने सारे हॉल पहले से कर दिए थे, इसलिए ये कट गया। और ये बीट देखो, राउटर की बीट भी पूरी जल गई है यहाँ से। राउटर भी गर्म हो गया यहाँ से। चाइना से मंगवाई थी बीट, चाइना मेड है, इसलिए चल गई। इंडिया मेड की जो रेड कलर की बीट आती है वो चलती भी नहीं है। जिक्सो से काट सकते हैं, लेकिन जिक्सो से फिर फिनिशिंग करने में बहुत सारी तकलीफ रहती है, इसलिए मैं राउटर से काटता हूँ। अगर दूसरा 18 mm 19 में क्या जो 10 11 12 mm का तो इजी कट जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उसकी थिकनेस 22-23 mm की थिकनेस थी, फिर भी निकल गया। चलो अभी कल बाकी का काम करेंगे। ये इंक्लोजर इस तरह तैयार हो गया है। आगे वाला वो राउंड लगा दिया है स्पीकर वाला। अभी ये स्पीकर के पीछे वाला भाग है, यहाँ 2 एयर होल दिए हुए हैं। ये एयर होल मैंने अभी 15 इंच उसकी लेंथ रखी है लंबी, जो इस तरह आएंगे। ये उस पर, उसके ऊपर स्पीकर का सॉकेट है, और ये इस तरह ये 2 आएंगे। स्पीकर का स्क्रू लगा के सब टाइट कर दिया है स्पीकर के लिए। तो स्पीकर ये आगे का वाइस सेट हो गया है, ये अभी पीछे वाला भाग सेट करने वाले हैं। तो ये इंक्लोजर के 2 वेंट के लिए हॉल होंगे, अभी लंबे लगाए हैं, उसमें ग्लू नहीं किया। जब भी चाहे उसको लंबा छोटा कर सकते हैं, इसलिए मैंने ये रिड्यूसर यूज़ किए हुए हैं, जिससे हिसाब से लंबा चौड़ा कर सकते हैं। पीछे का जो प्लाईवुड है उसके ऊपर एक्स्ट्रा एक प्लाईवुड मैंने लगाया, क्योंकि यहाँ एयर का बहुत धक्का लगता है जब बेस बजता है तब, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा थिकनेस के लिए ये लगा दिया है, जिससे ये वाइब्रेशन नहीं हो। तो अभी उसको आगे फिट करके देखते हैं ये कैसा वर्क करता है। तो अभी उसमें आगे स्क्रू लगाना है, ये सारे स्क्रू लगा देंगे, इसके बाद आगे देखते हैं। तो ऐसा इसका अंदर का लुक होगा। तो पाइप ऐसे आ जाएंगे, देख लो आप। करीबन 8 इंच इस पार्टिए से ये दूर है, आगे वाले पार्टिए से। तो ऐसे ये मैंने इंक्लोजर बनाया है। ये पीछे से ऐसा लुक है। ये पूरा डिज़ाइन सोनोडाइन का जो 52,000 में जो पावर सबवूफर आता है, उसका पूरा मेजरमेंट लेके ये मैंने सारा बनाया है। उसका आता है 52,000 रुपये में आता है, सोनोडाइन का जो आता है यही मेजरमेंट वाला। तो वही मेजरमेंट यूज़ करके मैंने
ये सब ऊपर बनाया है, सब ऊपर का इंक्लोजर बॉक्स बनाया है जिसमें 12 इंच का सब ऊपर लगेगा। तो देखते हैं अभी सब ऊपर लगा के कैसा होता है। तो इस तरह से ये रेडी हो गया है स्पीकर आगे लगाने के लिए। ऐसे रेडी हो गया है, देख लो। अभी उसके आगे स्पीकर लगाएंगे, फिर देखते हैं क्या होता है। अभी पूरा सेट हो गया है, बहुत डिसेंट लगता है, बहुत बड़ा लगता है। कैमरे में छोटा दिखता है लेकिन घर के अंदर ये 2 फीट वाला 24 इंच का ये टेबल है, उसमें सिर्फ 2 इंच बाकी रह गए हैं, लेकिन बहुत बड़ा दिखता है। पूरा घर हिला देगा अगर 200 वाट का पावर देंगे तो। अभी उसको थोड़ा मैं चेक कर लेता हूँ कैसा है। ये योकोमा सब ऊपर पर हम ये NCS म्यूजिक है, उसका साउंड टेस्ट करेंगे तो कैसा आता है आवाज़, वो आप सुनेंगे। तो मैं भी उसको ऑन कर रहा हूँ।
तो अभी आपने देख लिया दोस्तों, ये उसका वूफर का टेस्टिंग है, बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो मैं ये वीडियो यहाँ पर समाप्त करता हूँ। थैंक यू।